हाँ हाँ ऑर्डर आए थे हाँ हाँ लिखाओ लियो बड़े युंगल चमका छंदे हो अब ले लियो बाखरा चाचा आप क्या बाखरा है बैंकर की अनुभव सुनिए नहीं गाड़ी के छोटे बोट क्या डबल डबल आता है ई बेटा चाचा ये देखो यो कनो पिछाड़ी पिछाड़ी चाचा यो पिछाड़ी हो डबल यो डबल हो इनको ठीक है। यो बाखर कंचन का दुई का ले चन। अरे भाई तुम बारिश भी ले आए यो कराई को यो गाड़ी मत्थी को गाड़ी हाँ कुत्ता लास्ट में जाएगा गाड़ी को पिछाड़ी ले आना अपनों को तो भाजी गए सब चिता है यहाँ न या चंखे बड़े है चाचा जी नहीं होता ये तो बाखर वीडियो बनाना कोई अब भाज बेटा ये है आवाज अच्छा कर चल कर तिन्ने बाखरा हो तिन्ने कितना वेगन तिकड्या का कुत्ता है तो नहीं सब चाय लेनी तीन तीन एक गाड़ी है।